नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन सिनेगा के बारे में जानकारी दूंगा और कुछ बातें बताऊंगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। सिनेगा प्लांट किंगडम की मेडिसिन है, जिसे आम भाषा में पॉलीगैला सिनेगा भी बोलते हैं और इसे स्नेक रूट भी बोलते हैं, स्नेक फ्रूट भी बोलते हैं। इससे कन्फ्यूजन हो जाता है कि कहीं ये एनिमल किंगडम की मेडिसिन तो नहीं है, लेकिन ये प्लांट किंगडम की मेडिसिन है जो कि नॉर्थ अमेरिका में पाई जाती है। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है लंग्स इन्फेक्शन के लिए और आँखों के लिए। तो दोस्तों, आज हम सबसे पहले बात करेंगे कि सिनेगा हमारे शरीर पर असर कहाँ पर करती है और क्या करती है, क्या है इसका एक्शन। उसके बाद मैं इसके साइन एंड सिम्टम्स लक्षण बताऊंगा। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप कौन कौन सी बीमारी में इसे यूज़ कर सकते हैं। लास्ट में बताऊंगा कि कैसे आप इसे यूज़ करें। तो सबसे पहले जानते हैं इसका एक्शन। तो सिनेगा बहुत ही अच्छी एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन है। मतलब ये इन्फेक्शन को कम करती है, सूजन को कम करती है। चाहे वो थ्रॉट में अगर आपको इन्फेक्शन हो गया है, उसके लिए आप इसे यूज़ करेंगे, थ्रॉट इन्फेक्शन को पूरी तरीके से ख़त्म कर देगी। या लंग्स में अगर इन्फेक्शन है और लंग्स में ब्रोंकाइटिस जैसी प्रॉब्लम हो गई जिसके कारण बहुत ज़्यादा कफ निकल रहा है, तो ये इन्फेक्शन को ख़त्म करती है। नाक में अगर इन्फेक्शन है, राइनाइटिस की प्रॉब्लम है, तब भी ये राइनाइटिस को पूरी तरीके से ख़त्म कर देती है। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छी एंटी एलर्जिक भी है, खासकर ये अस्थमा के लिए, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस के लिए, एलर्जिक राइनाइटिस के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर म्यूकस बहुत ज़्यादा जम रहा हो, बहुत ज़्यादा निकल रहा हो, नाक बह रही हो और कफ हमेशा निकल रहा हो, तो सिनेगा ज़रूर यूज़ करना चाहिए। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। ये म्यूकस को निकलने से और म्यूकस बनने को रोक देती है। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, एंटी एलर्जिक भी है और ये एक्सपेक्टोरेंट भी है। मतलब जो कफ जमा हुआ है उसको बाहर निकालती है। दोस्तों, ये था इसका एक्शन। अब चलते हैं साइन एंड सिम्टम्स लक्षण की तरफ। सबसे पहले हम श्वसन तंत्र से ही चालू करते हैं, रिस्पायरेशन से ही चालू करते हैं, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो अगर आपके गले में हल्का सा इन्फेक्शन हो गया है और आवाज़ बैठ गई है और बहुत घर घर की आवाज़ आ रही है, हॉर्सनेस की प्रॉब्लम है, तो सिनेगा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन। अगर आपके लैरिंग्स में लैरेंजाइटिस हो गया है, इन्फेक्शन हो गया है, म्यूकस बहुत ज़्यादा है और इसके कारण जो है वो आप इस टाइप का कर रहे हैं कफ निकालने के लिए, तो सिनेगा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। और म्यूकस जमा होने के कारण आपको ऐसा लग रहा है जैसे ये जो एरिया है वो चोक हो गया है, कुछ लेने में आपको दिक्कत हो रही है, सांस लेने में ऐसा लग रहा है कि जो सांस है वो बिल्कुल चोक होके आ रही है, तो ऐसे में सिनेगा ज़रूर यूज़ करना चाहिए। धीरे धीरे जो कफ है वो चेस्ट तक चला जाता है और बहुत ज़्यादा कफ अगर चेस्ट में रहे और कफ इतना ज़्यादा रहे कि रैटलिंग साउंड, घर घर की आवाज़ अगर आती है और कफ इतनी जल्दी निकलता नहीं है, आप बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं, मोस्टली बहुत तेज़ खांसते हैं, फिर भी कफ नहीं निकल रहा है, जब आप छींकते हैं तो थोड़ा सा कफ निकल रहा है, तो सिनेगा ज़रूर यूज़ करना। लंग्स में इन्फेक्शन हो और इतना ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाए कि लंग्स में सूजन हो और आपको दर्द होने लगे, तो सिनेगा ज़रूर यूज़ करना चाहिए। मैंने आपको बताया कि इन्फेक्शन के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन। ओल्ड एज में अगर आपको कफ की प्रॉब्लम है, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, हमेशा कफ बना रहता है, सुबह जैसे उठते हैं तो बहुत ज़्यादा कफ होता है, फिर कफ आप निकालते हैं, बहुत प्रोफ्यूज कफ है सुबह सुबह और आपकी एज 60 या 60 से ऊपर है, तो ज़रूर सिनेगा लेना चाहिए। अगर आप बुज़ुर्ग हैं और आपको अस्थमा की प्रॉब्लम है और साथ ही कफ बहुत ज़्यादा निकल रहा है, मेरे क्लिनिक में कोई भी बुज़ुर्ग आते हैं और जिनको अस्थमा की प्रॉब्लम है या कफ बहुत ज़्यादा निकलता है, मैं हमेशा सिनेगा देता हूँ और हमेशा आराम लगता है, तो ज़रूर आप भी यूज़ करके देखें। दोस्तों, सिनेगा बहुत ही अच्छा एक्सपेक्टोरेंट है। आपके चेस्ट में बहुत ज़्यादा कफ भरा हुआ है, कफ को निकालना है, तो सिनेगा ज़रूर यूज़ करें। ये एंटी एलर्जिक भी है। नाक से बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, नाक में बहुत ज़्यादा म्यूकस भरा हुआ है, एलर्जिक साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम है, कफ बहुत ज़्यादा भरा है लेकिन निकल नहीं रहा है, ऐसे में सिनेगा ज़रूर यूज़ करना चाहिए। ये इन्फेक्शन को भी कम करता है और कफ को भी निकालने में मददगार मेडिसिन है। तो ये था इसका रेस्पिरेटरी। अब चलते हैं दूसरे सबसे मेन ऑर्गन की तरफ जहाँ पर ये असर करती है, वो है आँख। तो अगर आपको हाइपरफोरिया, मतलब आप मेरी आँख को देख रहे हैं, सीधा देख रहा हूँ मैं,
आपकी तरफ, लेकिन अगर मैं ऊपर हमेशा देखूं और देखता ही रहूं, मेरा एक्सिस जो है आँख का सीधा होना चाहिए, जो कि वो ऊपर की तरफ रहे, और जब मैं नीचे करूं तब जो जाके आँख का जो एक्सिस है वो सही हो। अगर ऐसा है तो सिनेगा बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, और ख़ासकर ये बच्चों को होता है। अगर किसी बच्चे को ये प्रॉब्लम है तो सिनेगा ज़रूर देना चाहिए। ये आईलिड के इन्फेक्शन के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, और आईलिड अगर सूखी हो जाए, ड्राई हो जाए इन्फेक्शन होने के कारण, तो ज़रूर सिनेगा यूज़ करना चाहिए। आई ड्राइनेस के लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, और अगर आपको ऐसा लगे जो आपकी आई बॉल है वो बहुत बड़ी हो गई है और पल के जो झपकाने में आपको दर्द हो या इरिटेशन महसूस हो, तो ऐसे में सिनेगा ज़रूर यूज़ करना चाहिए। अगर आपकी आँख बहुत जल्दी वीक हो जाती है, बहुत जल्दी थक जाती हैं, आप कंप्यूटर में वर्क करते हैं, आप मेरे जैसे वर्क करते हैं, पढ़ते पढ़ते आपकी आँख दर्द करने लगती है बहुत जल्दी, तो ऐसे में सिनेगा ज़रूर यूज़ करना चाहिए। दोस्तों, ब्लर विजन के लिए, आपको धुंधला दिखता हो तो सिनेगा बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। और विट्रस फ्लूइड में अगर डिजनरेशन हो गया हो, जिसके कारण फ्लोटर की प्रॉब्लम हो और धुंधला दिखता हो, तो सिनेगा ज़रूर यूज़ करना चाहिए। तो सिनेगा आँख के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, ज़रूर आपको यूज़ करना चाहिए। जो कि मैंने आपको पहले बताया, अगर वो प्रॉब्लम है तो आप यूज़ करिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। दोस्तों, ये थे इसके साइन एंड सिम्टम्स, लक्षण। अब चलते हैं कि सिनेगा आपको कौन कौन सी बीमारी में यूज़ करना है और कैसे यूज़ करना है। तो सबसे पहले ये मैं रिस्पिरेटरी से चालू करता हूँ। अगर आपको ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम हो, अगर आपको ब्रोंकिटिस की प्रॉब्लम हो, अगर आपको एम्फाइसेमा की प्रॉब्लम हो, अगर आपको एम्पायमा की प्रॉब्लम हो, अगर आपको एलर्जिक ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम हो, अगर आपको एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम हो, अगर आपको एलर्जिक साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम हो, बहुत सारी कंडीशन में सिनेगा यूज़ की जाती है। मैं मोस्टली रिस्पिरेटरी कंडीशन में, जहाँ पर कफ़ बहुत ज़्यादा जमा हो, कफ़ निकल ना रहा हो, एलर्जी हो और साथ ही साथ इन्फेक्शन हो, और ख़ासकर ठंडी में, क्योंकि अभी चल रहा है ठंडी, इसलिए वीडियो लाया हूँ, तो बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, सिनेगा हमेशा मदर टिंचर में यूज़ करें। ये मदर टिंचर में बहुत फ़ायदेमंद है, डाइल्यूशन में उतना फ़ायदेमंद नहीं है। मदर टिंचर देंगे तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों, अस्थमा को मैं भूल गया था, तो अस्थमा में भी आपको सिनेगा यूज़ करना है। अगर अस्थमा के साथ कफ बहुत ज़्यादा बन रहा है तो सिनेगा मदर टिंचर आपको यूज़ करना है। और सिनेगा मदर टिंचर 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में 3 से 4 बार यूज़ करें। तो मान लीजिए मेरे हाथ में आधा कप पानी है, और मान लीजिए मेरे हाथ में सिनेगा मदर टिंचर है, 20 बूंद डालूंगा। उसके बाद पीना है, सुबह एक बार, दोपहर में एक बार, शाम को एक बार और रात में एक बार। जैसे जैसे सिम्टम्स में सुधार आए वैसे वैसे आप दिन में 3 बार कर दीजिए, उसके बाद 2 बार कर दीजिए। जब पूरी तरीके से राहत मिल जाए तो एक बार लेते रहिए। कुछ दिन तक लेते रहेंगे तो एलर्जी भी ठीक हो जाएगी आपकी, और इन्फेक्शन भी ठीक हो जाएगा आपका। इसके साथ आप कुछ और मेडिसिन जैसे बोनिगस एंड कफ कॉम्बिनेशन, जैसे कि हिपरसल्फ, स्पॉन्जिया टोस्टा, एपिकॉक, एंटियमटाट, इसके बारे में ज़रूर सोचना चाहिए, और कुछ मेडिसिन और यूज़ करना चाहिए, जिससे और अच्छे रिजल्ट्स आपको मिले। दोस्तों, अब आते हैं आँख की तरफ। दोस्तों, ये आई फ्लोटर के केस में मैं हमेशा देता हूँ, और आई फ्लोटर पे मेरा वीडियो है, देखिएगा, और सिनेगा उसमें मैंने बताई भी है। तो आई फ्लोटर के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, हाइपरफोरिया के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, एस्टिग्मेटिज्म के लिए ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, ब्लर विजन के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, और आँख बहुत जल्दी थक जाती है आपको और आई में टायर्डनेस रहती है, तो ज़रूर यूज़ करना चाहिए। सिनेगा मदर टिंचर आपको 10 से 15 बूंद आधे कप पानी में दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम यूज़ करें। आँख की प्रॉब्लम आपकी पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, बहुत ही अच्छी मेडिसिन है ये आँख की बीमारियों के लिए और श्वसन तंत्र से रिलेटेड बीमारियों के लिए। तो ज़रूर आप इसे यूज़ करें, ज़रूर आप अपने पास इसे रखें। बच्चे भी इसे ले सकते हैं, बड़े भी ले सकते हैं, बुज़ुर्ग भी ले सकते हैं। तो बच्चों को अगर आपको देना है तो 10 से 15 बूंद की जगह 5 से 10 बूंद दीजिएगा।
बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दे गया तो उसको दोबारा बिल्कुल मिलेगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन देगा तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल होम्योपैथिक रिलेटेड डिसीज़ रिलेटेड वीडियोज़ लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपको किस तरह की बीमारी है तो मेरे चैनल में जाके बीमारी के बारे में जान सकते हैं, उसके होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जान सकते हैं। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन देगी तो अपने फेसबुक व्हाट्सएप अकाउंट में ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन है मैसेज ज़रूर करिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद जय भारत, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।